क्या आप जानते हैं सूरज आवाज करता है लेकिन इंसान उसे सुन नहीं सकता। सूरज के अंदर लगातार जबरदस्त विस्फोट होते रहते हैं जो बहुत शक्तिशाली ध्वनि तरंगे पैदा करते हैं, लेकिन ये आवाजें इतनी कम फ्रीक्वेंसी की होती है कि इंसानी कान उन्हें सुन ही नहीं पाते। वैज्ञानिक इन आवाजों को खास उपकरणों से रिकॉर्ड करते हैं और उनसे सूरज के अंदर हो रही गतिविधियों को समझते हैं। अगर हम सूरज की असली आवाज सुन पाते तो वो किसी डरावने राक्षस की गर्जना जैसी होती। तो अगली बार जब आप सूरज को देखें, याद रखिए वो सिर्फ रोशनी नहीं देता, वो लगातार बोल भी रहा है। ऐसे और रहस्यमय जानकारी के लिए लाइक और सब्सक्राइब कीजिए।